मैं पागल सा रैपर हूँ, ये बात सबको पता है। आज मैं कुछ नहीं पर बहुत जल्द मैं बहुत कुछ तैयार हूँ देने फटके, मेरे बारे बोल कुछ जब मैं सामने खड़ा हूँ। तू भी जानता है मैं तुझसे बड़ा हूँ, अकल से शक्ल से, क्योंकि मैंने कल से देखा कितने लोगों को मेरे नकल से। वो आगे बढ़े फिर भी आगे खड़े लाऊं, यहाँ तक खाने को कितना को झेलाऊं, खेलाऊं पेलाऊं, घूमगा मैं मेलाऊं, बंटा की बोली का शब्दों का थेलाऊं, हर जगह